इस कुर्सी की लंबाई मापता हूँ। अरे वह कैंची से क्या काट रहा है? तुम क्या कर रहे हो? हे, तुम चीजें क्यों काट रहे हो? मैं ये चीज बनाने के लिए कर रहा हूँ। देखो यहाँ, सब बेकार रुको, मापने की टेप डाल दो। ये ऐसा हो जाएगा। क्या ये वाकई में इतना जादुई है? रुको दोस्तों, राम का नाम लेकर के इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में जय श्री राम लिखो। आपका दिन शुभ होगा। तो चलो जल्दी से इसे आजमाते हैं। पहले चाकू से इसे खोलें और फिर पैमाना अंदर डालें। हाँ, तुम भी इसे आजमाओ। वाह, ये बहुत दिलचस्प है। इतने सारे हैं, एक एक करके आजमाओ। हाँ हाँ हाँ।